दोस्तों ये गाड़ी आई है मेरे पास में सिटी एक्स 110 BS6 गाड़ी है। इसकी आवाज़ सुन लीजिए आप, कितनी इंजन से इसकी आवाज़ आ रही है। और जिस मैकेनिक के पास ये लेके गए थे उन्होंने बोला है कि इसका इंजन खुलेगा गाड़ी का, इसकी करंट वगैरह सब बोल चुकी है, जबकि ऐसा नहीं है। गाड़ी के टैपिट आवाज़ कर रहे हैं। मैं आपको टैपिट खोल के दिखाऊंगा और बहुत महत्वपूर्ण वीडियो है, पूरी देखना, कुछ अच्छी चीज़ बताने वाला हूँ। टैपिट देखना पीछे वाले में कितनी ज़्यादा प्ले है इसके अंदर, आगे वाले में शायद नहीं होगी क्योंकि पीछे वाले में एक कमी हो रही है, वो मैं आपको दिखाऊंगा। वीडियो को पूरा देखना, इसीलिए बहुत ज़्यादा प्ले इसके अंदर आ रही है और जिसकी वजह से ऐसा लग रहा है कि इंजन में से बहुत ज़्यादा आवाज़ है। तो पीछे आगे वाले में यानी सलेंसर वाले में ज़्यादा प्ले नहीं है। जो हमारा इंटेक है इसकी जो वाल है वो फैली हुई है, आप देख लो। जहाँ पे इन्होंने इंजन कराया है गाड़ी का, उसने इसमें लोकल वाल डाली है। और आप मैकेनिक लोग ऐसा मत करना, बजाज की गाड़ियों में लोकल वाल जल्दी से चलती नहीं है, तो ये वाल बार बार फैलती जा रही है, इसलिए हमारा टैपिट लूज हो जाता है। अभी हमने टैपिट सेट किया, तो अब आप इसकी आवाज़ सुनना। आवाज़ देखो अब कितनी प्यारी अब आवाज़ निकाल रही है। लेकिन 2-4 दिन के बाद दोस्तों ये फिर से उसी कंडीशन में आ जाएगी गाड़ी, जब तक इसमें वाल चेंज नहीं होगी। तो मैं अपने मैकेनिक दोस्तों से कहना चाहूँगा कि आप जब भी बजाज की गाड़ी का इंजन खोलें, इनकी वाल बारीक होती है तो ओरिजिनली डालें। थैंक यू।